राम राम जी। हम बिहार से आए हैं दिल से रिश्ता निभाने। अरे देखो ये कैसे बोल रहे हैं, बिल्कुल देहाती। भाषा अलग हो सकती है बहन जी, पर इज्जत सबकी एक होती है। ये तो सच में अच्छे इंसान है। मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपकी भाषा नहीं समझी, दिल समझ गई। अगर आप साथ चलें तो जिंदगी खूबसूरत बन जाए।